दोस्तों, आप भी अम्ब्रेला मशीन चलाते हो तो ये वीडियो ध्यान से और पूरा देखें। चाहे इस मशीन को आप स्टैंड पर यानी कि पैरों से चलाते हो या फिर मोटर से चलाते हो, तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है। इस मशीन का नीचे का सिस्टम दिखा दूं। देखिए, ये रोड है जो शटल को घुमाती है और इसमें मेन चीज़ ये लॉक होता है। यहाँ पर दोस्तों गिरारी दी होती है, ऊपर से जो रॉड आती है वही इस रॉड को सिस्टम को आगे घुमाती है यानी कि शटल वाले को। तो ये मेन पार्ट होता है इसका दोस्तों। इसके अंदर गिरारी लगी होती है टेढ़ी। इसको खोलकर आपको दिखाएंगे कि इसमें किस प्रकार का सिस्टम है और इसकी केयर करना कितना ज़रूरी होता है। इसकी तरफ है अक्सर टेलर भाई ध्यान नहीं देते और हमारी सिलाई मशीन बिल्कुल ख़राब हो जाती है। इसकी संभाल के बिना मशीन जल्दी ख़राब हो जाती है। इसको देखिए, आपको खोल लेना है, बिल्कुल आसान है, आसानी से पेचकस से खुल जाता है। तो इसमें देखिए ग्रीस लगा हुआ दोस्तों। क्या होता है, ये जब चलती है तो कई दिन हो जाते हैं तो ये ग्रीस सूख जाता है गर्मी की वजह से और आपकी जो गिरारी है ये सूखी चलने लग जाती है। ये फिर यहाँ से क्या होता है, मशीन दांदा तोड़ देती है। अगर ये टूट गया तो कई हज़ारों का खर्चा आपका हो सकता है। तो आपको समय समय पर यहाँ पर ग्रीस लगाना ज़रूरी होता है। ये देखिए गिरारियाँ घूम रही है। अब यहाँ पर नया ग्रीस हम लगाएंगे। 10 से 20 रुपए की पुड़िया आती है, ले आना। जैसे कि मैंने ला रखी है। सबसे पहले यहाँ पर सफाई कर देंगे। अब दोस्तों अच्छे से सफाई करने के बाद अब आपको क्या करना है, जो हमारा पार्ट ऊपर का इसको भी साफ यहाँ से कर लेना है। जो थोड़ा बहुत पुराना ग्रीस होता है ये सूख चुका है दोस्तों, इसको हम हटा देंगे। नया ग्रीस लगाने से क्या होगा, मशीन स्मूथ चलेगी, मोटर पर और आपके पैरों पर लोड नहीं पड़ेगा, मशीन आवाज़ नहीं करेगी, बिल्कुल नई जैसी आपकी मशीन हो जाएगी। हर 6 मंथ में आपको यहाँ पर मशीन को खोलकर इस पार्ट को चेक करना है। अच्छे से यहाँ पर दोस्तों अब सफाई हो गई है। अब यहाँ भी ब्रश से अच्छे से दांदे साफ कर लेते हैं। ये बिल्कुल छोटी गिरारी होती है दोस्तों। ये सूखी चलने से, लोड पड़ने से ये गिरारियाँ टूट सकती है, तो इसका विशेष ध्यान रखना ज़रूरी होता है दोस्तों। अब ये ग्रीस की पुड़िया है मेरे पास। देखिए इस प्रकार की पुड़िया आती है, छोटी ले आनी है आपको और यहाँ पर उंगली की सहायता से हम अच्छे से गिरारी के ऊपर ग्रीस यहाँ पर लगा देंगे दोस्तों और इस लॉक को दोबारा से फिट करेंगे। तो आपकी मशीन शोर बिल्कुल नहीं करेगी, क्योंकि ये गिरारियाँ यहाँ से सूखी चलती है तो मशीन शोर करने लग जाती है और मोटर पर लोड पड़ता है और पैरों पर चलाते हैं तो पैरों पर भी आपके फोर्स पड़ता है। तो यहाँ पर अच्छे से ग्रीस हम लगाएंगे। देखिए जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा है दोस्तों। इसी प्रकार की वीडियो इस चैनल पर दोस्तों आती रहती हैं। ऐसी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और टेलीग्राम पर हमें सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। आप देखिए इस लॉक को इस प्रकार लगा देना है जैसा कि हमने पहले खोला था। ऊपर नीचे का पार्ट अलग अलग रख लेना है, ध्यान से इसको लगाना है दोस्तों। और यहाँ पर पेच दिया जाता है ये इसको लॉक करने के लिए। अब इसको हम दोबारा से फिट कर देंगे दोस्तों। ग्रीस अच्छे से लग गया है। अब ये काम करने के बाद आप मशीन को चलाएंगे तो बिल्कुल स्मूथ आपकी मशीन चलेगी। अब देखिए मैंने लॉक को बिल्कुल अच्छे से लगा दिया है। अब हमारी मशीन अच्छे से घूम रही है दोस्तों। तो ये काम कर लेना ज़रूरी है दोस्तों। जानकारी से लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।